परेशानी के सिवा कुछ नहीं है, घर में कुछ नहीं, ईंटे ईंटे हैं तो तोड़ देंगे और क्या। परेशानी के सिवा कुछ नहीं है। मकान भी तो दे रहे ना, मकान कहाँ दे रहे हैं, नरेला अशोकनगर में मकान दे कोई पता नहीं मकान का, कोई पता नहीं है, देख नहीं रहे। और छुट्टी वालों को कहाँ मकान मिले, कहीं नहीं मिले मकान प्रकार। क्या कहना चाहेंगे जो बुलडोजर चल रहा है? कोई मकान मिले कहीं, कोई मकान नहीं मिला हमें, न कोई जगह मिली है। हमारे पास यहाँ कमरा है एक हाइट, उसमें हम गुजारा कर रहे हैं। और हमें हमेशा है बिल का सरकार का डर लगता है।